कांवड़ यात्रा पे आए हुए सभी कांवड़िया भाइयों को डीजे अविनाश बस्ती एएनजे स्टूडियो आप सभी शिव भक्तों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता है। हमारे विरोधियों से अनुरोध है, कृपया वो पानी पी ले, क्योंकि हमारी बेस से उनका गला सूखने वाला है, नहीं तो वह इधर उधर कहते फिरेंगे पानी पानी पानी, अंकल जी मुझे पानी पिला दीजिए। जल्दी वहां से हटो। यही नहीं, अभी और सुनिए। महादेव, कुर्सी की पेटी बांध लो, मौसम बिगड़ने वाला है। ANJ, bass in your face. DJ ANJ, DJ ANJ, DJ ANJ.